وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم اهد قلبي وسدد لساني. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. عزیزان مکرم، محترم و معزز بھائیوں اور دوستوں اور معززات، ماں و بہنوں، بیٹیوں اور خواتین اسلام، آج کے سبق میں آپ سب کو خوش آمدید کہتا ہوں اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ رب العزت آپ سب کا اس درس میں آنا قبول فرمائے اور اس درس کو اللہ رب العزت ہم سب کے لیے ذخیرہ آخرت اور ذریعہ نجات بنائے. اللہ رب العزت اس کے ذریعے ہمارے دلوں کو منور کر دے اور ہمیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ اور آپ کی سنن مبارکہ کا تابع دار اور پابند بنا دے، فرما بردار بنا دے. اور اللہ رب العزت ہم سب کے بیماروں کو شفاء کاملہ نصیب فرمائے اور اللہ رب العزت ہم سب کو صحت و عافیت سے نوازے اور اسی طرح اللہ تعالی ہم سب کی تمام مشکلات کو دور فرمائے اور ہمارے تمام معاملات کو آسان سے آسان تر بنائے. پچھلے سبق میں ہم نے جو باب شروع کیا تھا اس باب میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے مزاح کے حوالے سے کچھ احادیث ذکر کی گئی ہیں اور ہم نے اس باب کے اندر تقریباً تین حدیثیں پڑھی تھیں یا دو حدیثیں ہی غالباً پڑھی تھیں. تو ہم نے شروع میں بیان کیا تھا کہ مزاح ہر انسان کی زندگی کا حصہ ہے، لیکن زندگی میں مزاح اتنا ہی ہونا چاہیے جتنا کھانے کے اندر نمک ہوتا ہے، نہ تو بہت زیادہ اور نہ ہی بہت ہی کم، یا ایسا نہ ہو کہ بالکل ہی نہ ہو. اگر کھانے میں نمک بالکل ہی نہ ہو تو کھانا مزیدار نہیں ہوتا اور اس کو کھانا بھی مشکل ہوتا ہے، اور اگر بہت زیادہ ہو تو کھانا کھانے کے قابل بھی نہیں ہوتا. تو اسی طرح سے مزاح جو ہے یہ بھی انسان کی زندگی میں ہو، زندگی کا حصہ ہونا چاہیے، لیکن ایک حد تک ہونا چاہیے، کیونکہ زیادہ ہنسی مذاق اس سے دل مردہ ہو جاتے ہیں اور اس سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا. دوسری بات یہ ہے کہ ہنسی مذاق جو ہے یہ برحق ہونا چاہیے، سچا ہونا چاہیے، اس کے اندر جھوٹ کی ملاوٹ نہیں ہونی چاہیے. جھوٹے لطیفے پڑھنا، سننا، سنانا اور ان لطیفوں کے ذریعے ہنسنا ہنسانا یہ قطعاً درست نہیں ہے. ہاں، کوئی سچی بات ہو جس میں حق ہو، جھوٹ نہ ہو، تو وہ بیان کی جا سکتی ہے اور اس میں ہنسنا ہنسانا بھی درست ہے، لیکن جھوٹ سے اور مبالغہ آرائی سے قطعی طور پر بچنا چاہیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سچا مزاح کرتے تھے، برحق مزاح کرتے تھے اور کبھی کبھار کرتے تھے، اکثر و بیشتر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس طرح نہیں کرتے تھے. تو آج ہم اسی باب میں جو احادیث باقی ہیں وہ پڑھتے ہیں. عن اسامۃ بن زید عن سعید المقبوری عن ابی ہریرۃ رضی اللہ عنہ قال قالوا یا رسول اللہ انک تداعبنا. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ صحابہ کرام نے کہا، اے اللہ کے رسول، انک تداعبنا، کہ آپ ہم سے مزاح بھی کرتے ہیں، ہم سے کبھی کبھار آپ مزاح بھی کر لیتے ہیں، ہنسی مذاق کر لیتے ہیں. تو قال، تو آپ نے فرمایا، انی لا اقول الا حقا، میں حق بات کے سوا کوئی بات کہتا ہی نہیں ہوں، یعنی میں اگر مزاح بھی کرتا ہوں تو وہ بھی حق ہوتی ہے، برحق ہوتی ہے، اور اس میں حق کے سوا کچھ بھی نہیں ہوتا، اس میں سچائی کے سوا کچھ بھی نہیں ہوتا. تو اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو مزاح بھی کرتے تھے تو وہ برحق کرتے تھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مزاح جو ہے
वो झूठ की मिलावट से बिल्कुल पाक होती थी। इसलिए हमें भी इसी तरह से करना चाहिए, बिल्कुल हंसी मजाक हो इंसान की जिंदगी के अंदर, लेकिन एक हद तक हो, और जो भी हो वो सच्चा हो, सच्चा मजाक हो, मजा हो, और उसमें किसी झूठ की मिलावट ना हो। अगली हदीस, عن انس بن مالك رضي الله عنه ان رجلا استحمل رسول الله صلى الله عليه وسلم حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ ایک شخص نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے سواری طلب کی، ایک شخص نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے سوار ہونے کے لیے سواری طلب کی، فقال انی حاملک علی ولدی ناقہ۔ اب آپ دیکھیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کس قسم کا مزاح کرتے ہیں، آپ فرماتے ہیں کہ میں تمہیں سواری دوں گا، لیکن وہ کیسی سواری ہوگی، علی ولدی ناقہ، وہ اونٹنی کا ایک بچہ ہوگا، اونٹنی کا ایک بچہ تمہیں بطور سواری دوں گا تاکہ تم اس پر سواری کر سکو۔ فقال یا رسول اللہ، تو وہ بندہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس مزاح کو سمجھ نہ سکا، کہنے لگا ما اصنع بولد الناقہ، میں اونٹنی کے بچے کو کیا کروں گا، مطلب اونٹنی کا بچہ جو ہے اس پر تو میں سوار نہیں ہو سکتا، اونٹنی کا جو بچہ ہے بچے پر سوار تو نہیں ہو سکتا میں، وہ میری سواری کے قابل نہیں ہوگا، تو میں تو آپ سے وہ جانور طلب کر رہا ہوں جس پر میں سوار ہو سکوں، جس پر میں سواری کر سکوں۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَهَلْ تَلِدُ الْإِبِلَ إِلَّا النُّوقَ، اونٹ جو بڑے بڑے اونٹ ہوتے ہیں نا جن پہ سواری کرتے ہیں، ان کو بھی اونٹنیوں نے ہی جنا ہوتا ہے، تو اگر کوئی اونٹ بڑا ہو سواری کے قابل ہو تو وہ بھی آخر کسی اونٹنی کا ہی بیٹا ہے نا، اونٹنی کا ہی بچہ ہے وہ۔ اس لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس انداز سے مزاح کیا اس آدمی سے جس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سواری طلب کی تھی، تو آپ نے فرمایا تھا کہ میں تمہیں اونٹنی کا بچہ دوں گا، اس نے کہا میں اونٹنی کے بچے کو کیا کروں گا، میں تو سوار ہونا چاہتا ہوں۔ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ جو اونٹ تمہیں دوں گا نا میں بڑی عمر کا، جو سواری کے قابل ہوگا، وہ بھی تو آخر کسی اونٹنی کا ہی بچہ ہے۔ تو اس میں بھی مزاح کا پہلو موجود ہے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس آدمی سے کیا۔ اگلی حدیث، عن انس بن مالک ان رجلا من اہل البادیہ، انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ ایک بندہ اہل بادیہ میں سے، یعنی دیہات والوں میں سے ایک بندہ، کان اسمہ ظاہرا، جس کا نام ظاہر تھا، وکان یہدی الی النبی صلی اللہ علیہ وسلم ہدیۃ من البادیہ، اور وہ جب دیہات سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتا تھا تو وہاں سے دیہاتی چیزیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بطور ہدیہ لے کے آتا تھا۔ ابھی بھی آپ نے دیکھا ہوگا کئی لوگ اگر دیہات میں رہتے ہوں اور وہ شہر میں رہنے والوں کے پاس، اپنے رشتہ داروں کے پاس یا جاننے والوں کے پاس جا رہے ہوں، تو وہ دیہات ہی کی جو چیزیں ہوتی ہیں نا، تو وہ ہدیے کے طور پر لاتے ہیں اپنے رشتہ داروں یا جاننے والوں کو دینے کے لیے جو شہر میں ہوتے ہیں۔ تو یہ جو ظاہر نامی دیہاتی تھا، یہ جب دیہات سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس مدینہ منورہ میں آتا تو دیہات سے دیہاتی چیزیں جو ہیں وہ ہدیے کے طور پر لاتا تھا۔ تو پھر اس کے بعد فَيُجَهِّزُهُ النَّبِيُّ صلی اللہ علیہ وسلم اِذَا عَادَ يَخْرُج، جب یہ بندہ یعنی مدینہ منورہ میں آتا تو کچھ دن رہتا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، اس کے بعد جب یہ واپس جانے کا ارادہ کرتا اپنے گھر کی طرف، اپنی دیہات کی طرف، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی اس کو کچھ چیزیں بطور ہدیہ دے دیا کرتے تھے، یعنی وہ دیہات کی چیزیں ہدیہ دیتا تھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو، نبی صلی اللہ علیہ وسلم شہر کی چیزیں، مدینہ منورہ کی چیزیں جو ہیں وہ بطور ہدیہ اس کو دیا کرتے تھے۔ اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ اگر ایک بندہ آپ کو ہدیہ دیتا ہے تو آپ بھی اس کو اس کے بدلے میں ہدیہ دیں۔ تہادو تحابو، ایک دوسرے کو ہدیہ دیا کرو، گفٹ کا تبادلہ کیا کرو، اس سے تمہارے دلوں کے اندر محبت پیدا ہوگی۔ تو فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم، تو جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو، اس دیہاتی کو شہر سے دیہات کی طرف جاتے ہوئے شہر کی چیزیں بطور ہدیہ دی، تو آپ نے فرمایا ان ظاہر بادیتنا ونحن حاضرون، کہ ظاہر جو ہے یہ ہمارا دیہاتی ہے اور ہم اس کے شہری ہیں، یعنی یہ دیہات سے تحفہ لاتا ہے اور ہم شہر سے اس کو تحفہ پیش کرتے ہیں۔ وکان صلی اللہ علیہ وسلم یحبہ، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس سے بڑی محبت بھی کرتے تھے۔
अब ये देखे ना, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने एक आम से मुसलमान सहाबी से कितनी मोहब्बत करते थे। आम सा मुसलमान था ये, देहात में रहने वाला था, और इससे ये साबित होता है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर बड़ी तवाज़ो आजज़ी इंकिसारी थी। ऐसा नहीं है कि जैसे कि आजकल आपको पता है कि जो शहरी लोग होते हैं ना वो देहातियों से बड़ी नफरत करते हैं, शहरी लोग देहातियों से नफरत करते हैं, कहते हैं ये देहाती है छोड़ो इसको। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इससे मोहब्बत थी, नफरत नहीं थी, हालांकि ये देहात का एक आम आदमी था। और आगे आप पढ़ेंगे तो आपको हैरान ताज्जुब होगा कि वकान रजुलन दमीमन, ये आदमी जो है ये शक्ल सूरत के अतबार से भी कोई इतना खूबसूरत नहीं था। कान रजुलन दमीमन, दमीम का जो लफ्ज है इसका माना है बदसूरत या बदशक्ल। हम इसका तर्जमा बदसूरत या बदशक्ल नहीं कर सकते, क्यों? इसलिए कि ये एक सहाबी का वाकया है, और हर बंदा वैसे भी जिस तरह भी अल्लाह ताला उसको पैदा करे तो वो अपने अंदर वो खूबसूरत ही होता है। लेकिन ये एक तभी बात है कि हर बंदा एक जैसा नहीं होता। तो ये बंदा जो है जाहिर नामी शख्स, ये शक्ल सूरत के दबाव से बहुत ज्यादा खूबसूरत नहीं था। फअताहु नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यौमन, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके पास एक दिन आए, वो यबीउ मताअहू, और वो अपना जो सामान वो लाता था ना बेचने के लिए वो सामान बेच रहा था बाजार में खड़ा होकर। फहतज़नहू मिन खल्फिही, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके पीछे से गए और जाकर उसको अपने अपने बाजुओं में ले लिया, उसको अपनी लपेट में ले लिया। बहुला युबसिरुहू, और वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं देख रहा था, यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके पीछे से गए और पीछे से जाकर उसको अपनी लपेट में ले लिया। फ़क़ाल मन हाज़ा अरसिलनी, वो ज़ाहिर चूंकि देख नहीं रहा था, उसका मुंह दूसरी तरफ था, तो कहने लगे ये कौन है छोड़ दो मुझे, कौन है छोड़ दो मुझे। फलतफता, फिर जब उसने सर मोड़ के गर्दन मोड़ के पीछे को देखा, फ़अरफ़ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उसने पहचान लिया कि ये तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है जिन्होंने पीछे से आकर मुझे अपने बाजुओं में ले लिया है। فجعل لا يألو ما ألصق ظهره بصدر النبي صلى الله عليه وسلم حين عرفه, जब उसने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहचान लिया तो पहचानने के बाद अब वो उसको कोई परवाह नहीं थी कि जब तक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी पीठ को जब तक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपना सीना उसकी पीठ से लगाए रखें, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपना सीना उसकी पीठ से लगाए रखें, चिपकाए रखें, उस वक़्त तक उसको कोई परवाह नहीं थी। मतलब वो बहुत खुश हुआ, वो बंदा बहुत खुश हुआ कि मेरे पीछे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं और उन्होंने अपना सीना मेरी पीठ से चिपकाया हुआ है और मुझे अपने बाजुओं में लिया हुआ है। فجعل النبي صلى الله عليه وسلم يقول, अब आगे बढ़ने से पहले आप देखें कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस सहाबी से जो देहाती था और शक्ल सूरत के अतबार से खूबसूरत भी ना था, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इससे कितनी मोहब्बत थी। ये जो अंदाज है ना, ये एक मोहब्बत करने वाले शख्स का अंदाज है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पीछे से जाकर उसको पता भी ना चलने दिया और उसको जाकर अपने सीने से लगा लिया पीछे से जाकर, और फिर उसकी मोहब्बत भी देखे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि पहले तो कहने लगा कौन है मुझे छोड़ दो, लेकिन जब पता चला कि ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है तो फिर बड़ा मुतमईन होकर खड़ा हो गया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सीना उनकी पीठ से लगा हुआ था, तो इस पर बहुत खुश हुआ। फजाअल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यकूल, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहने लगे, मैं यश्तरी हाज़ल अब्द, इस गुलाम को कौन खरीदेगा। हालांकि वो गुलाम नहीं थे वो, लेकिन ये एक मजाक का अंदाज है कि मुझसे इस गुलाम को कौन खरीदेगा। फ़क़ाल या रसूल अल्लाह, तो कहने लगा अल्लाह के रसूल, अल्लाह के रसूल, इदन वल्लाह तजिदुन कासिदन, अल्लाह की कसम अगर आप मुझे बेचेंगे ना तो मुझे आप मेरा सौदा करेंगे तो सौदा घाटे वाला होगा। मतलब ये कि मैं तो बहुत एक आम सा आदमी हूँ, मुझे कौन खरीदेगा, और जो खरीदेगा भी तो मेरा कोई इतना ज्यादा भाव नहीं लगेगा, मेरा कोई इतना ज्यादा रेट नहीं लगेगा, तो आपको इसमें कोई फायदा नहीं होगा मुझे बेचकर। فقال النبي صلى الله عليه وسلم, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लेकिन इंदल्लाह लस्त बिकासिर, लेकिन ए जाहिर, तो अल्लाह के नज़दीक घाटे वाला सौदा नहीं है।
अल्लाह के नजदीक तू कोई सस्ता बंदा नहीं है, सस्ता आदमी नहीं है। وقال انت عند الله غال, आपने फरमाया कि तुम अल्लाह के नजदीक बहुत ज्यादा महंगे हो, अल्लाह के नजदीक बहुत ज्यादा महंगे हो और प्रॉफिटेबल हो अल्लाह के नजदीक। हाँ, आम लोगों की नजर में हो सकता है कि तुम्हारी कोई हैसियत ना हो, तुम्हारी कितनी कीमत ना लगे, लेकिन अल्लाह के नजदीक तुम बहुत ही महंगे हो। इससे क्या साबित होता है? इससे ये साबित होता है कि इंसान की कदर व कीमत जो है वो असल में उसके ईमान की वजह से होती है। इंसान की कदर व कीमत उसके इस्लाम की वजह से होती है, उसके अखलाक और किरदार की वजह से होती है। इंसान की कदर व कीमत इस एतबार से होती है कि वो किस कदर अल्लाह और अल्लाह के रसूल से मोहब्बत करने वाला है। ये जो जाहिर नामी बंदा था, देहाती था, शक्ल सूरत के एतबार से भी इतना खूबसूरत ना था, लेकिन इसकी कीमत अल्लाह के नज़दीक क्यों बढ़ गई, ये इतना महंगा क्यों हो गया अल्लाह के नज़दीक? इसलिए कि ये इसके दिल में अल्लाह और अल्लाह के रसूल की मोहब्बत। इसलिए शक्ल सूरत पे नहीं मरना चाहिए इंसान को। शक्ल सूरत का जो हुस्न जमाल है ये आर्जी होता है, असल बात यह है कि इंसान के दिल में जो अल्लाह की मोहब्बत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो मोहब्बत है, ईमान है, इस्लाम है और दीन इस्लाम के अहकाम की पाबंदी का जो जज्बा है, ये असल में काबिल कदर होता है, इसकी वैल्यू होती है। वैल्यू शक्ल सूरत की नहीं होती। इसलिए अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि इन्नल्लाह ला यंज़ुरु इला सूरिकुम व अमालिकुम, अल्लाह ताला तुम्हारी सूरतों, तुम्हारी शक्लों की तरफ नहीं देखता, तुम्हारे मालों की तरफ नहीं देखता, वलाकिन यंज़ुरु इला कुलूबिकुम व अमालिकुम, लेकिन अल्लाह ताला तुम्हारे दिलों की तरफ देखता है और तुम्हारे अमाल की तरफ देखता है। अल्लाह के नजदीक शक्ल सूरत की या मालो मनाल की कोई हैसियत नहीं है, हैसियत है तो दिल की है कि दिल के अंदर कितना तकवा है, कितना खौफ है अल्लाह रब्बुल इज्जत का। और इसी तरह अमल की हैसियत है अल्लाह ताला के नजदीक, अल्लाह ताला अमल को देखता है कि इंसान किस तरह का अमल कर रहा है। इसी तरह अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया, इन्ना अकरमकुम इंदल्लाह अत्काकुम, तुम में ज्यादा जो मुअज्जज़ है, सबसे ज्यादा मुअज्जज़ वो है जो कि सबसे ज्यादा मुत्तकी परहेजगार। तो खुलासा क्या है इस हदीस का? खुलासा यह है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस जाहिर नामी देहाती से मजाक किया, लेकिन वो सच्चा मजाक था, हक पर मबनी था और उसमें किसी किस्म का मुबालगा भी नहीं था और उसमें नऊज़ बिल्लाह गलत बयानी भी नहीं थी, बल्कि सच्चा मजाक किया नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस जाहिर नामी बंदे से। और इससे ये भी साबित होता है कि इसकी वैल्यू जो बढ़ी अल्लाह के नज़दीक और अल्लाह के रसूल के नज़दीक, वो उसके ईमान की वजह से बढ़ी। इस बाब की आखिरी हदीस पढ़ते हैं, इसमें भी एक मजाक का पहलू है। अनिल हसन قال اتت عجوز الى النبي صلى الله عليه وسلم فقالت يا رسول الله ادع الله ان يدخلني الجنه। हसन رضي الله تعالى عنه, ये सहाबी नहीं है बल्कि ये हसन बसरी हैं और ये ताबई थे, तो इस एतबार से ये रिवायत मुरसल है। वो हसन बयान करते हैं कि एक बुढ़िया औरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आई, कहने लगे अल्लाह के रसूल उदउ अल्लाह युदखिलनी अल-जन्ना, आप अल्लाह ताला से दुआ कर दें कि अल्लाह ताला मुझे जन्नत में दाखिल कर दे। तो फ़काल या उम्मा फुलान, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बूढ़ी औरत से भी मजाक किया। किस तरह? आपने फरमाया या उम्मा फुलान, ए उम्मे फुलान। अब सबसे पहले तो आप ये देखें कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस औरत को भी बड़े एहतराम के साथ बुलाया, या उम्मा फुलान। जैसे कि कल मैंने बताया था कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने छोटे से बच्चे को क्या कहा, या अबा उमैर मा फ़अलन वगैर, एहतराम के साथ बच्चे को भी बुलाया तो एहतराम के साथ, और यहाँ जो बूढ़ी औरत है उसको भी बुलाया तो बड़े एहतराम के साथ, या उम्मा फुलान, हत्ता के नाम के साथ भी नहीं पुकारा उसको, ए उम्मा फुलान। इन्नल जन्नत ला तदखुलुहा अजूज, जन्नत में कोई बुढ़िया दाखिल नहीं होगी, कोई बूढ़ी औरत दाखिल नहीं होगी। अब इसमें इस मजाक को वो बूढ़ी औरत समझ नहीं सकी। काल फवल तब की, तो वो पीठ फेर कर जाने लगी और रो रही थी। क्यों रो रही थी? इसलिए कि उसने ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये गुजारिश की थी कि आप मेरे लिए दुआ कर दे कि अल्लाह ताला मुझे जन्नत में दाखिल कर दे। अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि जन्नत में कोई बूढ़ी औरत दाखिल नहीं होगी,
तो वो रोने लगी। फ़काल, तो आपने फरमाया, अखबिरुहा, इसको बता दो, अन्नहा ला तदखुलुहा वही अजूज, मेरी बात का मकसद ये था कि ये औरत जन्नत में इस हालत में दाखिल नहीं होगी कि बूढ़ी होगी। क्यों? इसलिए कि क़यामत के दिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जिनको जन्नत में दाखिल फरमाएगा तो उन्हें जवान करके जन्नत में दाखिल करेगा, मर्द हूँ या औरतें हों। और एक हदीस से ये साबित होता है कि तमाम अहल जन्नत की उम्र जो है वो 33 साल होंगी, उम्र जो है वो 33 साल होगी। यानी एक मर्द चाहे वो 80 साल की उम्र में फौत हुआ लेकिन जन्नत में दाखिल होगा तो उसकी उम्र 33 साल जैसे नौजवान की होगी। इसी तरह एक औरत अगर 70-80 साल की होकर फौत हुई, जन्नत में जा रही है तो जन्नत में जाएगी तो बुढ़िया औरत के तौर पर नहीं दाखिल होगी बल्कि जवान औरत की तरह, उसकी उम्र 33 यानी 33 साल होगी। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो फरमाया था इस औरत को कि जन्नत में बुढ़िया दाखिल नहीं होगी, इसका मतलब ये था कि भाई तू जन्नत में तो दाखिल होगी लेकिन इस हालत में दाखिल नहीं होगी कि तेरे ऊपर बुढ़ापा होगा, बल्कि इस हालत में दाखिल होगी कि तू जवान होगी। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कुरान मजीद के अंदर, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला फरमाते इन्ना अंशअनाहुन्ना इंशाअ, जन्नत की औरतों को हमने एक खास तरीके से, खास अंदाज से उनको बनाया है। वजअलनाहुन्ना अबकारन, तो हमने उनको एक तो कुंवारी बनाया है, कुंवारी औरतें होंगी जन्नत की औरतें, उरुबन, और दूसरा वो अपने खामदों से मोहब्बत करने वाली होंगी, अतराबन, और वो हम उम्र होंगी यानी कि उन सब की उम्र एक जैसी होगी, और जैसे कि मैंने जिक्र किया वो 33-33 साल उनकी उम्र होगी। तो इस हदीस में भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजाह का एक पहलू है, और मजाह भी ऐसा कि जो बिल्कुल सच्चा है, उसमें किसी किस्म का ना मुबालगा है और ना उसमें गलत बयानी है, ना उसमें झूठ की मिलावट है, पर हक मजाह किया नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। तो इन तमाम अहादीस का जो हमने अभी इस बाब के अंदर पढ़ी है, खुलासा ये है कि एक इंसान जायज हद तक मजाक कर सकता है और सच्चा मजाक और मजाक कर सकता है, उसमें कोई हर्ज नहीं है, लेकिन ये इंसान की जिंदगी पे गालिब नहीं होना चाहिए। गालिब इंसान की जिंदगी में मतानत हो, संजीदगी हो, और संजीदगी और मतानत के अलावा इंसान जो है वो बावकार हो, वकार के साथ ज़िंदगी गुजारे, और इतना भी मजाक हंसी मजाक ना करे कि सामने वालों की नज़र में उसकी उसका उसका वक़ार ही गिर जाए, उसका कोई मकाम व मर्तबा ही ना रहे। होता है ना कई लोग ऐसे होते हैं कि इतना हंसते हंसाते हैं, इतना हंसी मजाक करते हैं कि सामने वाले लोगों की नज़र में वो उसकी कदर ही गिर जाती है, उसका कोई मकाम ही नहीं होता है। इंसान को अपने वक़ार का भी ख्याल रखना चाहिए कि अपने वक़ार के को बरकरार रखने के लिए इंसान मजाक करे, सच्चा मजाक करे, उसमें बेहूदगी ना हो। इस तरह के आजकल होता है कि कई लोग मजाक करते हैं उसमें बेहूदगी बहुत ज्यादा होती है, बेहूदगी ना हो, सच्चा मजाक हो, मुबालगा भी ना हो, झूठ और गलत बयानी भी ना हो, इस तरह का मजाक और मजाक करने में कोई हर्ज नहीं। अगला बाब शुरू करते हैं, बाब नंबर 37, बाब मा जाअ फी सिफति कलाम रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फी शिअर। ये बाब है रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कलाम की कैफियत के बारे में जो कि शेर में होता, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शेर में किस तरह का कलाम करते थे, किस तरह कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अशआर पढ़ते थे, ये बाब उसी हवाले से है। यहां मैं ये बताता चलूं तमहीद के तौर पर कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शायर नहीं थे, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अमूमन शेर नहीं कहते थे, और अमूमन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अशआर पढ़ते भी नहीं थे। हाँ, कभी कभार आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बतौर इस्तिशहाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुछ अशआर पढ़ा करते थे, यानी दूसरे लोगों के अशआर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लिया करते थे जो कि अच्छे होते थे। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया वमा अल्लमनाहु शिअरा वमा यंबगी लहू, हमने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शेर की तालीम नहीं दी और ना ही आपके शाया निशान है, ना आपके लायक है, ना ही आपके शाया निशान है और ना आपके लायक है कि आप शेर पढ़ें या शेर कहें। मा अल्लमनाहु शिअर, असल में
अल्लाह ताला ने इसकी नफी क्यों की है कि हमने अपने प्यारे नबी जनाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शेर की तालीम नहीं दी और आपके शाया निशान भी नहीं। ये नफी इसलिए की कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत का इनकार करने वाले जो लोग थे मक्का में कुफार और मुशरिकीन, वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कहते थे कि ये तो शायर हैं, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो कलाम पेश करते थे जिसमें तौहीद होती और जिसमें आखरत पर ईमान की बातें होती, तो वो कहते थे कि ये कलाम तो ऐसे है जैसे शायर का कलाम हो। कुरान मजीद के बारे में भी वो कहते थे ऐसे लगता है कि जैसे ये शायर का कलाम हो। तो अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में फरमाया तंजीरुम मिन रब्बिल आलमीन वमा हुआ बिकौल शायर, ये तो अल्लाह ताला का रब्बुल आलमीन का नाजिल करदा कलाम है, ये कुछ शायर का कौल या शायर का कलाम नहीं है जैसे कि कुफार समझते हैं। तो अल्लाह ताला ने इसकी नफी कर दी कि हमने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को न शेर की तालीम दी है ना आपके शाया निशान है। क्यों? इसलिए कि शायर जो है ना वो असल में शायर अपने कलाम के अंदर बहुत ज्यादा मुबालगा आराई करते हैं और शायर अपने कलाम के अंदर झूठ भी बोलते हैं, शायर अपने कलाम के अंदर खिलाफ हकीकत खिलाफ वाकया बातें करते हैं। तो ये तो नामुमकिन था कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शायर होते या आप शेर पढ़ते, ऐसे शेर जिनके अंदर मुबालगा होता, जिनके अंदर झूठ या जिनके अंदर गलत बयानी की मिलावट होती, नहीं, ये हो ही नहीं सकता था, ये नबी की शान के खिलाफ था। इसलिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये फरमाते थे, एक हदीस सुनिए जरा तवज्जो के साथ ताकि आपको ये पता चले कि इस दौर के अंदर भी जो शुआरा बहुत देखें, शुआरा के अंदर अच्छे शायर भी हैं, अच्छे शेर पढ़ते हैं, अच्छे शेर कहते हैं, लेकिन शायरों के अंदर ऐसे शायर भी हैं जो बहुत ही गंदे बेहूदा किस्म के शेर पढ़ते हैं, और ऐसे शेर भी पढ़ते हैं जिनके अंदर शिर्क होता है, ऐसे शेर भी पढ़ते हैं जिनके अंदर नऊज़ु बिल्लाह बेहयाई और उरियानी और फहाशी होती है। तो अल्लाह के रसूल ने फरमाया ला यमतलिया जौफुर रजुली कैहन, एक बंदे का पेट अगर पीप के साथ भर जाए तो ये उसके लिए बेहतर है इससे कि वो कुछ शेर पढ़े, वो गंदे शेर पढ़े। गंदे शेर पढ़ने से पहले बेहतर क्या है? बेहतर यह है कि एक बंदे का पेट पीप के साथ भर जाए। और आपको पता है कि पीप कितनी नापसंदीदा चीज होती है, कितनी मकरूह चीज होती है, जिससे इंसान नफरत करता है। तो शेर जो है अगर अच्छा हो, शेर अगर बरहक हो और शेर के अंदर मुबालगा आराई ना हो, झूठ ना हो, गलत बयानी ना हो, तो ठीक है, वो शेर पढ़ सकते हैं। लेकिन ऐसे अशआर जिनके अंदर बेहूदगी हो, बेहयाई हो और जिन जो खिलाफ वाकया हों, जिनके अंदर शिरकियात हों, जिनके अंदर खुराफात हों, ऐसे अशआर ना पढ़ने चाहिए और ना ही ऐसे अशआर याद करने चाहिए और ना ही ऐसे शुअरा के पीछे चलना चाहिए, ऐसे शुअरा के कलाम सुनना भी नहीं चाहिए। अल्लाह ने फरमाया वह शुअरा यत्तबिउहुम अलगाबून, शुअरा जो है ना उनके पीछे उनकी पैरवी कौन करते हैं? उनकी पैरवी गुमराह लोग करते हैं, क्योंकि वो खुद भी गुमराह होते हैं तो उनकी पैरवी भी गुमराह करते हैं। खुलासा क्या है हमारी इस गुफ्तगू का? ये शेर जो है ये इसमें अच्छे अशार भी होते हैं और उसमें बुरे अशार भी होते हैं। अच्छे अशार पढ़े भी जा सकते हैं, सुने भी जा सकते हैं, लेकिन बुरे बेहुदा अशार जो हैं वो कतन नहीं पढ़े जा सकते और ना ही कहे जा सकते हैं और ना ही उनको सुना जा सकता है। बिल्कुल ऐसे ही जैसा कि कलाम है, आम गुफ्तगू है, अमूमी गुफ्तगू जो है वो अच्छी भी होती है, बुरी भी होती है, बेहुदा भी होती है। तो अच्छी गुफ्तगू इंसान कर भी सकता है, सुन भी सकता है, लेकिन बुरी गुफ्तगू जो है बेहुदा गुफ्तगू ना बंदे को करनी चाहिए और ना उसको सुननी चाहिए। इसी तरह अशआर है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान है अश्शअरु बिमंजिलतिल कलाम, शेर जो है ये कलाम की मानद है। हसनहू कहसनिल कलाम, अच्छे अशआर ऐसे हैं जैसे अच्छा कलाम होता है। वकबीहू कबीहिल कलाम, और बुरे अशआर जो हैं वो गंदे अशआर ऐसे ही हैं जैसे कि गंदा कलाम होता है। तो अच्छे अशआर जो हैं वो कहना और पढ़ना दुरुस्त है, बुरे अशआर जो हैं उनसे बचना चाहिए। और बाद औकात अशआर जो हैं बड़े अच्छे भी होते हैं, बड़े उम्दा भी होते हैं। आपने फरमाया इन्न मिन अश्शअरि लहिकमा, कि बाद अशआर ऐसे होते हैं जिनके अंदर बड़ी हिकमत की बातें होती। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के भी कुछ शायर थे, हसान बिन साबित रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बड़े अच्छे अशआर कहा करते थे, अब्दुल्ला बिन रवाहा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बड़े अच्छे अशआर कहा करते थे, इसी तरह काब बिन मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बड़े अच्छे अशआर कहते थे। ये तीन अशआर, ये तीन शायर जो बड़े मशहूर थे
नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साहबे इकराम। चलें इस बाब के अंदर जो अहादीस हैं उनमें से एक दो अहादीसें पढ़ते हैं जितना हो सका। अन आयशा तकालत कील लहा हल कान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यतमथलु बिशैइ मिन अश्शअर। आयशा रज़ियल्लाहु तआला ने बयान करती हैं कि उनसे कहा गया कि क्या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बतौर मिसाल कोई शेर कहा करते थे। कालत, तो आप फरमाती कान यतमथलु बिशैइ इब्न रवाहा, हाँ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब्दुल्ला बिन रवाहा के अशार में से बाद अशार बतौर मिसाल पढ़ा करते थे। वयतमथलु बिकौलिही, और उनमें से अब्दुल्ला बिन रवाहा के अशार में से एक शेर ये भी पढ़ते थे, वयअती कबिल अखबार मन लम तज़व्वीदी। इसका पहला मिसरा जो है ना इस शेर का वो है सतुब्दी लकल अय्याम मा कुंत जाहिला, आने वाले दिन जो है ना वो तुम्हें खबर देंगे, तुम्हें बताएंगे उस चीज़ के बारे में जो तू नहीं जानता। यानी दिन जो है ना आने वाले दिन तुझे बता देंगे, क्या बता देंगे, उन वो चीज़ें बता देंगे जो तू पहले नहीं जानता था। वयाती कबिल अखबार मन लम तज़व्वीदी, और तुम्हारे पास खबरें वो लेके आएगा जिसको तूने ज़ादे राह के तौर पर कुछ भी नहीं दिया है, मतलब ये कि तेरे पास खबरें आएंगी मुस्तकबिल के अंदर। तो ये शेर जो है ये अब्दुल्ला बिन रवाहा रज़ी अल्लाह तआला ने के अशआर में से ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाद औक़ात पढ़ा करते थे। अच्छा जी आगे चलते हैं। عن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان اصدق كلمه قالها الشاعر كلمه لبيد। ابو هريره رضي الله تعالى عنه بيان کرتے ہیں کہ رسول الله صلى الله عليه وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ان اصدق كلمه قالها الشاعر, یہ سب سے زیادہ سچا جملہ یا سچا کلمہ جو کسی شاعر نے کہا وہ کون سا ہے, وہ کلمت لبید, वो लबीद का एक कलीमा है जो उसने, जो शायर था और उसने बहुत ही सबसे ज्यादा सच्ची बात की। वो क्या की, उसने क्या कहा, लबीद ने अपने शेर के अंदर कहा था अला कुल्लु शैइन मा खलल्लाह बातिलु, खबरदार अल्लाह के सिवा हर चीज बातिल, हर चीज बातिल, अल्लाह के सिवा हर चीज बातिल है। तो ये लबीद कौन था, ये जिसका, जिसके शेर का एक हिस्सा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ते थे, ये लबीद कौन था। असल में देखें लबीद जो है ये शुअरा में से एक शायर था नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में, बल्कि उससे भी पहले की बात है। और जिस वक्त नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मबऊस हुए तो ये इस्लाम, इसने इस्लाम कबूल किया, उस वक्त इसकी उम्र, लबीद की उम्र उस वक्त 90 साल थी, 90 साल की उम्र में इसने इस्लाम कबूल किया। और फिर इस्लाम कबूल करने के बाद 50 साल मजीद ये जिंदा रहा, 50 साल मजीद ये जिंदा रहा, यानी टोटल इसकी उम्र जो है वो 140 साल थी, 140 साल। तो ये एक शुअरा में से एक शायर था। तो खाना काबा के अंदर कुछ कसीदे लटकाए गए थे जिनको कहा जाता था अल-मुअल्लकात अस-सबअ, यानी 7 कसीदे जो के खाना काबा के अंदर लटकाए गए थे। और वो 7 कसीदे जो हैं वो बहुत ही, जो सबसे ज्यादा शानदार कसीदे थे उस दौर के शुआरा के, वो खाना काबा के अंदर लटकाए गए थे। उनमें से जो 4th कसीदा था ना वो इसका था, किसका, लबीद का। वो कसीदा जो है वो लबीद का कहा हुआ था। तो ये लबीद जो है ये मुसलमान हो गया था। तो उसने जो अशार पढ़े थे वो अशार में पढ़ के आपको बताता हूँ। उन अशार में से एक जो जुमला जो है ना, वो पहला मिसरा जो है वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिक्र किया, वो क्या है, अला कुल्लु शैइन मा खलल्लाह बातिलुन, खबरदार अल्लाह के सिवा कोई हर चीज जो है वो बातिल है, मतलब अल्लाह के सिवा हर चीज खत्म होने वाली है। जिस तरह अल्लाह ने कुरान मजीद में फरमाया ना कि कुल्लु शैइन इंसान वयबका वजहु रब्बिका ज़ुल जलाल वल इकराम, फिर फरमाया इस शायर ने कहा वो कुल्लु नईमिन ला महाला तज़ाइलु, हर नेमत यकीनी तौर पर खत्म होने वाली है, यानी दुनिया की जितनी भी आसाइशें हैं, नेमतें सारी की सारी खत्म हो जाएंगी। नईम कफी दुनिया गुरूर व हसरत, दुनिया के अंदर जितनी नेमतें हैं, आसाइशें हैं, ये सारी धोखा हैं और ये हसरत का सामान है। वह अंत करीबन मिन मकीलिक अन मकीलिक राहिल, और खुद तू भी, दुनिया की नेमतें भी खत्म हो जाएंगी और खुद तू भी दुनिया से चला जाएगा और तेरे ऊपर मौत आ जाएगी। तो ये बहुत अच्छे अशआर हैं जो कि लबीद ने कहे थे। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये कहा करते थे और आप फरमाते थे वकाद उमय्यत इब्न अबी सल्त अन युस्लिम,
और बहुत करीब था कि उमैया बिन अबी सल्फ भी इस्लाम ले आते। ये भी एक शायर था, उमैया बिन अबी सल्फ जो है ये भी एक शायर था। इसने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने को पाया और लेकिन ये मुसलमान हुआ नहीं, करीब था कि मुसलमान हो जाता, क्योंकि इस ये जो पहले अशार कहता था ना, उन अशार के अंदर ये आखरत को, आखरत का जिक्र करता था कि आखरत आएगी, क्यामत आएगी, आखरत के दिन होगा, और इस तरह की बात अच्छी चीजें जो इस्लाम ने भी जिनको जिनका इकरार किया, तो ये पहले कहा करता था, लेकिन ये मुसलमान नहीं हुआ। तो आपने फरमाया कि करीब था कि मुसलमान हो जाता लेकिन हुआ नहीं। अच्छा जी, आखिरी हदीस पढ़ लें आज के सबक में, फिर इंशाल्लाह खत्म करते हैं। عن جندب بن سفيان البجلي قال اصاب حجر اصبع رسول الله صلى الله عليه وسلم فدميت۔ جندب بن سفيان البجلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک انگلی کو پتھر لگا تو اس سے خون بہنے لگا۔ یہ اصل میں جنگ احد کا واقعہ ہے۔ جنگ احد کے دوران نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاؤں کی انگلیوں میں سے ایک انگلی کو پتھر لگا اور اس سے خون بہنے لگا۔ یہ انگلی جو ہے یہ ہاتھ کی انگلی نہیں تھی بلکہ یہ پاؤں کی انگلی تھی، اس کو پتھر لگا تو اس سے خون بہنے لگا۔ تو آپ نے اس وقت کیا فرمایا؟ بے ساختہ طور پر آپ سے نا ایسے الفاظ نکلے کہ جو ایسے لگا جیسے شعر ہے۔ آپ نے کیا فرمایا؟ فرمایا هل انت الا اصبع دميت وفي سبيل الله ما لقيت، اللہ اکبر۔ آپ نے فرمایا کہ تو ایک انگلی ہی ہے، هل انت الا اصبع دميت، تو ایک انگلی ہی ہے جس سے خون بہ رہا ہے، وفی سبیل اللہ ما لقیت، اور جو تجھے تکلیف پہنچی ہے یہ اللہ کے راستے میں پہنچی ہے، یعنی تیرا خون نکلنا اور تجھے جو تکلیف پہنچی ہے یہ تکلیف جو ہے یہ تجھے اللہ کے راستے میں پہنچی ہے۔ تو یہ الفاظ جو ہیں بظاہر ایسے لگا جیسے یہ شعر جیسے الفاظ ہیں، تو یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہے اس وقت جبکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاؤں کی انگلی زخمی ہوئی تھی۔ اللہ اعلم، صلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین۔ اس کے ساتھ ہی ہم آج کا سبق ختم کرتے ہیں اور دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العزت ہم سب کو دین و دنیا کی ہر خیر و بھلائی نصیب فرمائے، اور اللہ تعالی ہر قسم کے شر اور فتنے سے محفوظ رکھے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔